अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल है? ठीक ठाक हूँ। अज आप सौ के जाने पे हैं पानी वेखण ते अल्लाह ताला खैर करेगा। आप सौ के जावांगे, उत्थे जाके पानी वेखांगे, तुहानूं विखावांगे पानी। बहुत बुरे हालात आ, आवाम सड़कों के उत्ते बैठी आ, आवाम गौरमेंट कोई हैल्प नहीं कर रही आवाम दी। आवाम नहरां दे उत्ते कैंप ला के दित्ते, उन्हां नूं कैंपां दे उत्ते बैठी है। तुसीं दुआ किता करो, अल्लाह ताला खैर करेगा। लो जी, ਆਪਾਂ पहुँच गए हैं ते आओ जी तुहानूं पानी विखाने आ। सौके दे किन्ने बुरे हालात, अल्लाह खैर करेगा। आ वेखो जी, सड़कों के उत्ते पानी तुरिया फिरदा है। कोई गौरमेंट इत्थे आदा नहीं दसी जाती, कोई गौरमेंट इत्थे कोई सिक्योरिटी नहीं है, कोई इत्थे सिस्टम नहीं है।